तो ये वीडियो हम सभी के लिए है कि अगर ज़िंदगी में कभी भी मौका मिला और आपके बस में है तो दूसरों की मदद करिएगा। फाइनेंशियली हो, फिजिकली हो, मॉरली हो, इमोशनली, जिस भी हिसाब से आपके बस में पड़ता है, ठीक है। और ये मैं बात इसलिए कह रही हूँ ना, कई बार आपकी छोटी सी मदद से दूसरों की ज़िंदगी संवर सकती है और आपकी इग्नोरेंस की वजह से और आपके मदद नहीं करने की वजह से उनकी ज़िंदगी बिगड़ भी सकती है। तो जितना हो सके आपके बस में जितना है तो मदद करने की कोशिश करिएगा, ठीक है।